वीडियो एडिटिंग। वीडियो एडिटिंग में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है म्यूज़िक और साउंड इफ़ेक्ट। अगर आपका म्यूज़िक और साउंड इफ़ेक्ट ज़बरदस्त है तो आपकी वीडियो का मुकाबला कोई भी वीडियो नहीं कर सकती, क्योंकि एक वीडियो को अट्रैक्टिव बनाने के लिए उसका म्यूज़िक और साउंड सबसे ज़्यादा अहम किरदार निभाता है। लेकिन आप बोलोगे आप तो म्यूज़िक यूज़ करते हो, मैं भी बोलता हूँ आप बढ़िया म्यूज़िक यूज़ करते हो, लेकिन कभी उसके नीचे ट्रांजिशन साउंड ट्राई किया है? नहीं किया तो करके देखो। आपने बस जो अपनी ट्रांजिशन लगाई है उसके नीचे एक कोई भी साउंड ट्रांजिशन लगा देनी है। जैसे कि आपने ग्लिच इफेक्ट यूज़ किया है तो ग्लिच साउंड लगा देना है। मैं थोड़ी इससे आपकी वीडियो और भी बढ़िया और भी अच्छी नज़र आएगी। अब बात है इनको डाउनलोड किधर से करें। हज़ारों वेबसाइट है जिधर से आप रॉयल्टी फ्री डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन कुछ ऐसी वेबसाइट भी हैं जिससे आप बहुत अच्छे साउंड जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। नंबर 1 पे आती है साउंड क्लाउड। आपने साउंड क्लाउड पे जाना है, जो भी म्यूज़िक आपने सर्च करना है, जैसे ग्लिच साउंड सर्च करना है तो ग्लिच लिख देना है, लेकिन पीछे उसके रॉयल्टी फ्री लिख देना है। कोई भी म्यूज़िक आपने डाउनलोड करना है उसके पीछे रॉयल्टी फ्री ज़रूरी है, ताकि आपको कॉपीराइट क्लेम ना आए आपकी वीडियो। दूसरा है अपबीट। अपबीट पे भी आपने सेम जो भी म्यूज़िक आपने डाउनलोड करना है उसके पीछे रॉयल्टी फ्री लिख देना है। आपने उसका डिस्क्रिप्शन जो है वो चेक करनी है, कोई वो आपको बता तो नहीं रहा कि इसके डिस्क्रिप्शन में आपने ये डालना है, फिर ही आप ये म्यूज़िक जो है वो फ्री यूज़ कर सकते हो। पिक्सबे, इस पे भी आप सेम सर्च करना है और पीछे रॉयल्टी फ्री लिख देना है। जो भी आपको म्यूज़िक अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हो। चौथा है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। इधर भी आपको बहुत सारे म्यूज़िक जो है वो मिल जाएंगे। म्यूज़िक भी मिल जाएंगे, साउंड इफ़ेक्ट भी मिल जाएंगे, और जो आपको कुछ एक्स्ट्रा नेचर के साउंड चाहिए वो भी आपको मिल जाएंगे। जो सबसे लास्ट है वो है यूट्यूब सर्च। यूट्यूब सर्च से भी आप जो है वो काफ़ी म्यूज़िक जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी ट्रांजिशन साउंड है वो डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपनी वीडियो पे यूज़ कर सकते हो।